All right, 85 for 6, 12.1 overs. This is obviously a match which has Karnataka in full control. वैसे आप मुझे बता रहे थे कि लॉकर रूम गॉसिप, सारे प्लेयर्स एक दूसरे के टीम पर रिसर्च करते हैं, जेम्स बॉन्ड की तरह नजर रखते हैं. Of course, yes. And lot of susu happening. सब लोगों को गेम से पहले I don't know what, but सब लोग इतने चिंतित रहते हैं कि they have to go to washroom, you know, every second minute. तो चिंता का विषय बहुत ज़्यादा रहता है. आप कितनी बार वॉशरूम जाते हैं चिंता की वजह से? वाह, सिद्धार्थ बहुत बार और बहुत ज़्यादा चिंता रहती. ये सेलिब्रिटी करे. वाह, you guys are vying for that. And there goes one more. 85 for 7. This has been a lethal over for Karnataka. कहते हैं ना, जब सब चीज सही होती है तो सब चीज सही होती है. It seems like Karnataka can do no wrong, Ravi. Quite shocking. जैसे मैंने बताया सिद्धार्थ, इन लोगों की प्रैक्टिस भी बराबर नहीं हुई थी, लेकिन आज इनके साथ समय, वक्त, फोकस सब कुछ है और चेन्नई आज हारा जा रहा है. That was a clear leg before wicket decision. Very, very clear. और सिद्धार्थ, फैंस देखो ना, 50% कर्नाटका के फैंस है ग्राउंड में, तो 50% चेन्नई के हैं और एक सन्नाटा सा छाया हुआ है इस वक्त पूरे ग्राउंड. जी हाँ, सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि it'll be a close match. जैसे मैंने पहले भी कहा, कर्नाटका's won CCL twice. सिद्धार्थ, 2 विकेट and 0 no run. Yeah, what an over. और T20 में ऐसा ओवर देखना जहां 4 गेंदों में 1 भी रन है और 2 विकेट is probably a very, very rare sight. अनबिलीवेबल. और उनका गेटअप इतना शानदार है, उनकी सफेद दाढ़ी, थोड़ा सा पेट निकलता हुआ और उसके ऊपर उन्होंने कमाल की गेंदबाजी की. जैसे कहते हैं ना, साइज चाहे जो भी हो, it's the heart, it's the passion to excel. And I love his name, Maggie. I love his name. कौन कहता मैगी बैन हो गया, मैगी ऑन हो गया. क्या कहा आपने, बिल्कुल सही. But you can see that महेश obviously अपने फिटनेस लेवल पर इतने उस लेवल तक नहीं पहुंचे, but it's a sheer drive to ensure that Karnataka conquers this game. अब आ गए कप्तान आर्या. बहुत पॉपुलर स्टार हैं ये, बहुत अच्छे उम्दा कलाकार हैं, बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है इनकी. एक्शन हीरो, एक्शन स्टार के रूप में जाने जाते हैं आर्या, और बड़ी बड़ी ब्लॉकबस्टर दी इन्होंने तमिल फिल्म में. और आज वो ग्राउंड पे हैं और बहुत चिंतित हैं, क्योंकि हार किसी को नहीं पसंद है. सिद्धार्थ, तुम जानते हो ऐसे सिचुएशन में, क्योंकि आप रहे हैं कप्तानों के साथ, जब ये खुद आते हैं और उनको मालूम है शायद मैच इनके हाथों से चले जा रहा है, what do they do? Do they pep themselves up or do they face reality? They face reality because end of the day they know कि things are not in their hand. But yeah, शाम को क्लास बहुत तगड़ी लगती है बाकी प्लेयर्स लोगों की, जिन्होंने भी गलती की और उनको बहुत ही सुनाया जाता है और बहुत कड़क सुनाया जाता है. वेदर वो कोई भी स्टार हो या एक्टर हो, कैप्टन हमेशा सबकी क्लास, और मास्टर जो होता है, जो उनका ट्रेनर है, उनकी अच्छी क्लास लेता है. तो लगता है आज चेन्नई राइनोस की क्लास लगने वाली है. I think so, because इतनी कमजोर टीम ये नहीं थी, because last year they were very good, very very good. I don't know, I'm quite shocked कि ये क्यों हुआ, या इन लोगों ने प्रैक्टिस नहीं की, या सारे लोग शूटिंग में ज्यादा व्यस्त हैं. कुछ तो गड़बड़ थी. ये देखो, you have to practice, you just can't come from shooting and start playing. But Sudeep is the case. देखो खेल रहा है. जी हाँ, सुदीप के बारे में जैसे मैंने पहले भी कहा था, he actually hurt his thumb. But look at him right now. Does he look injured from any angle? No. It's all about the mind. He's a mad actor. Completely पागल बोलते हैं ना. इसको देखिए, इसको कहते हैं पागलपंती. And ये देखिए, 2 नौजवान क्रिकेट के प्यार के लिए. Is that a nick as well? Is that a nick? This is the secret of Ravi Kishan's energy as well. Oh. Over 85 for 7.
देखिए रवि, आप भी एनर्जी से भरे हुए हैं। वहां पे जब आप फैंस को देखते हैं ड्रम्स बजाते हुए, व्हाट कम्स इन योर होता है जहां होता है कि आप इंसान जिंदा है, नहीं तो एक मशीन बन चुका है इंसान आज के युग में। पैसे के पीछे भाग रहा है, जीवन भूला, जीना भूल गया। तो ऐसा लगता है जी रहे हैं ये लोग। जीने से याद आया, जब चीयर लीडर्स को देखते हैं आप तो खुशी से डगमगाते हैं कि नहीं? ऑफकोर्स आंखें पूरी एकदम नाचने लगती है। सिद्धार्थ देखो, यही कुछ कहते हैं ना कि हम लोग अवॉइड करते हैं कोई ऐसी शूटिंग जहां हीरोइन ना हो, ऐसी कोई फिल्म, क्योंकि हमें डायरेक्टर की कोशिश रहती है, एक्टर्स की रहती है कि हीरोइंस होना बहुत जरूरी है सेट पर। अदरवाइज जस्ट इमेजिन सिर्फ आदमी हो, यहाँ लड़कियां ना हो, तो आप एक दूसरे को मारने लगेंगे कुछ देर के बाद। बिल्कुल सही कहा, और इसलिए तो इतनी सारी खूबसूरत एक्ट्रेसेस है यहाँ पर। आप कर्नाटका फिल्म इंडस्ट्री के सारे एक्ट्रेसेस को जानते हैं कि नहीं? हाँ, मैं कुछ सुमन जैसे मेरी दोस्त है, और कुछ कलाकार अभी काफ़ी पॉपुलर हो गए क्योंकि मैं साउथ में भी काम करता हूँ। सो आई नो देम एंड दे आर फैंटास्टिक। ऑल सारे बहुत बड़े स्टार हैं। ये सड़क पर निकल जाए तो लोग इन लोगों को एकदम सर पर उठा लें। 126 रिक्वायर्ड इन 41 बॉल्स। साउथ से याद आया, कोई कन्नड़ा डायलॉग हो जाए, तेलुगु डायलॉग हो जाए, एनीथिंग दैट कम्स टू योर माइंड? That's for Chennai उलगतला यौलो पुणगा इरकेता अदलाम विट्टिट यन्ना वत्तु वराद पुणकागा आलय रे। इट मींस कि भाई लड़की की सुंदरता की मैंने तारीफ की है तो चेन्नई इसी के बहाने भैया जीत जाओ ये बाबू। अपनी खूबसूरत एक्ट्रेसेस की वजह से जो सपोर्ट कर रहे हैं, जीत जाओ। हाँ? वैसे आपकी मोहतरमा भी ये इंटरव्यू और ये कॉन्वर्सेशन सुन रही हैं, आप ज्यादा प्रपोज मत जी, करिए। और वो मैं हमारी मोहतरमा इस वक्त ग्राउंड में आई हैं, मैं उन्हीं को लेके आया हूँ ताकि चिंता नहीं कि वो सुन ही नहीं पाए। शी इज राइट इन द ग्राउंड। बदमाशी है रवि किशन साहब में। ये देखिए, यू कैन सी दैट हाउ द फैंस, द प्लेयर्स आर फीलिंग लेट डाउन बाय चेन्नई राइनोस। देखिए उनकी आंखों में, देखिए। ट्राई टू हिट इट आउट ऑफ द ग्राउंड बट ऑब्वियसली नॉट वेल टाइम्ड एट ऑल। देखिए बीट्स देख रहे हैं आप, सुन रहे हैं। गोलकीज, who is the captain of the Karnataka Bulldozers team? CCL super fan questions. फैंस के लिए भी हम लोग कितना इंटरेक्शन करते हैं, because the fans make the league possible. यस, तो बताइए कौन है बुलडोजर टीम का कैप्टन? और ये मिस्टर केनी है, ये टीम ओनर हैं, ये बहुत ही पॉपुलर पर्सनालिटी हैं जो चश्मे में दिखाई दे रहे हैं बेंगलुरु के। Oh, and he missed it. That was a sitter. But I think it's obviously because Sudeep has injured his thumb and that really affects your performance as well. And I commend the fact कि Sudeep अभी भी अपने टीम के लिए खड़े हुए हैं despite being injured. That is a mad guy. वो पूरा पगला आदमी है। मैं बता रहा हूँ ना, जब वो आदमी सुबह 5 बजे शूटिंग से आके now he's on the ground, you can imagine कि सुदीप का पागलपन क्या हो सकता है। But मुझे लगता है कि he should obviously take a break as well because the team needs him for future matches as well.